हेलो गाइस, वेलकम बैक। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, यहाँ पे एक स्प्लेंडर का इंजन शो ऑफ के लिए खड़ा हुआ है। ये इसका स्प्रॉकेट है। ये आप मूवमेंट देख सकते हैं पिस्टन की, क्रैंकशाफ्ट की। ये क्लच का इसका कटोरा है, ये शाफ्ट है। यहाँ पे एक छोटा सा स्प्रॉकेट लगा हुआ है, साइकिल वाला स्प्रॉकेट है। और यहाँ पे गियर घूम रहे हैं। हम गियर डाल के भी देख सकते हैं शायद से, मे बी। ये क्लच लीवर है, इसमें ब्रेक का क्लच का वायर लगता है। अब ये भी काम नहीं आ रहा है शायद से। पूरा ऊपर से नीचे तक आपको दिखा देते हैं, देखिए। ये ऐसा इंटेक मैनिफोल्ड है जिसमें कार्बोरेटर लगता है। ये इसका मैग्नेट का कटोरा वाला शाफ्ट है। ये चेन स्प्रॉकेट वाला शाफ्ट है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक कीजिए। थैंक यू सर। हीरो होंडा की ब्रांडिंग है।